कभी सोचा है हिचकी आखिर क्यों आती है? हर बार जब हिच हिच होती है हम सोचते हैं कोई हमें याद कर रहा है, पर असल में ऐसा नहीं होता। दरअसल तुम्हारे शरीर के अंदर एक छोटी सी मसल होती है, डायफ्राम, जो सांस लेने में मदद करती है। जब तुम बहुत तेजी से खाना खाते हो या ठंडा गर्म साथ में खा लेते हो या फिर ज्यादा हवा निगल लेते हो, तो वही डायफ्राम झटके से सिकुड़ जाती है और निकलती है हिचकी। तो अगली बार जब हिचकी आई तो याद रखना, कोई याद नहीं कर रहा, तेरी बॉडी शरारत कर रही है।